الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمید ہے آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو اپنی عافیت میں، خیر میں، بھلائیوں میں رکھے اور ان اعمال کی توفیق عطا کر دے جو اللہ سبحانہ و تعالی کو پسند آ جائے اور جس سے اللہ تعالی راضی ہوں. انشاءاللہ دعا کرتے ہیں. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم انا نسالك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم صل وسلم على نبينا محمد وبارك وسلم. مجھے امید ہے کہ آنے سے پہلے آپ سب نے اپنی نیتوں کا جائزہ لیا ہوگا. اللہم اجعل عملی کلہ صالحا واجعلہ لوجہک خالصا ولا تجعل لأحد فیہ شیئا. اللہم اصلح نیتنا وذریاتنا وزوجنا. مجھے امید ہے کہ الحمدللہ آپ کو پانچ آیات میمورائز ہو چکی ہوں گی، ساتھ میں آپ نے اس کا ترجمہ بھی یاد کیا ہوگا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو بہترین انداز سے حق تلاوتی ہی، جو ہے نا کہ تلاوت کا حق ادا کرنے والا بنا دے. اس میں سے پہلا حق ہے کہ ہمیں صحیح قرآن مجید پڑھنا آنا چاہیے نا. ورتل القرآن ترتیلا نا، تو جتنا آپ ترتیل کے ساتھ پڑھیں گے انشاءاللہ مخارج کے ساتھ، صفات کے ساتھ، ہر ایک کو اس کا حق دیں گے. آپ دیکھیے گا کہ آپ کے دل پر ایک عجیب طرح کے اس کا اثر ہوگا نا. تو کام کیجیے انشاءاللہ اس انداز سے کہ مطلب اس کی کوالٹی ہو نا. اللہ تعالیٰ کی یہاں کوالٹی میٹر کرتی ہے، کوانٹیٹی نہیں نا. تو انشاءاللہ جب آپ تیار کریں گے آج انشاءاللہ آیت نمبر 6، تو بہترین انداز سے اور یہی سوچ کے کریں گے کہ دراصل یہ چیز مجھے کل انشاءاللہ قبر کے عذاب سے بچائے گی. تو انشاءاللہ اب اس کی جو جتنی فضیلت ہے اس کو سامنے رکھ کر اور دل کی خوشی سے اور بہت ایفرٹ لگا کے سارے رولس کے ساتھ جو آپ کو سمجھایا جاتا ہے ویسے انشاءاللہ بھیجیں گے. تو اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانی کر دے اور ہمیں اس انداز سے پڑھنے کی توفیق دے جو اللہ تعالیٰ کو پسند آ جائے. انشاءاللہ ہم دیکھتے ہیں آج کی ہماری آیت نمبر 6 ہے اور انشاءاللہ آپ سب نے وہ سب کھول لی ہیں، سب نے کھولے ہیں الحمدللہ. چلیے انشاءاللہ آیت نمبر 6 کو دیکھتے ہیں. پہلے اس کا کیا کریں گے، پہلے اس کا لفظی ترجمہ دیکھ لیتے ہیں. سب نے لفظی ترجمہ اپنے پاس ہے، سب کے پاس. چلیے آیت نمبر انشاءاللہ 6 کو دیکھتے ہیں. وللذین، اور ان کے لیے جنہوں نے کفارو کفر کیا، بربہم، ساتھ اپنے رب کے، عذاب، عذاب ہے جہنم، جہنم کا وہ بئس المصیر، اور کتنا برا ہے ٹھکانا. ٹھیک ہے انشاءاللہ چلیے آپ اس کی ریسیٹیشن دیکھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وللذین کفروا بربہم عذاب جہنم وبئس المصیر. وللذین کفروا بربہم عذاب جہنم وبئس المصیر.
जमीत है, आपने साथ साथ पढ़ा होगा, बहुत ही खूबसूरत आयात है। थोड़ी सी इसकी तजवीद को देख लेते हैं इंशाल्लाह। वाले लजीना, मेक श्योर कीजिएगा लिल, ये अल्हम्दुलिल्लाह लाम हिट होना चाहिए ट्वाइस, ठीक है। वाले लजीना, जी आपने इंशाल्लाह टू काउंट, आपने अपनी जबान को फ्रंट एजेस जो आपकी टीथ है उसके साथ लगाना है, ठीक है, दांतों के पीछे नहीं रखिएगा वरना फिर विस्लिंग साउंड आ जाएगी। जी को आपने टू काउंट पढ़ना है। कैफ रू, रॉ के लिए आपकी पूरी कम दम्मा को बहुत आपका वहां से होना चाहिए, ठीक है। कैफ़ रू, रू को आपने टू काउंट वाउ मत दिया, इंशाल्लाह रॉ हैवी रहेगा। बी रॉ बी हिम, बाकी कसरा आप लाइट एकदम शार्प रखिएगा। रॉ बी हिम, बहुत से लोग कैसे पढ़ते हैं बी रॉ बी, नहीं रॉ बी हिम, इसको ट्वाइस हिट होना जरूरी है ना। बी रॉ बी हिम, ठीक है, इंशाल्लाह रॉ को हैवी रखेगा। हेम पे आपने इंशाल्लाह क्या करना है, नाकस करना, यानी हेम पूरा साउंड कंप्लीट होगा फिर अजाबू जहन्नम पे जाएंगे, ठीक है। आइन आइन निकालेगा, हमजा नहीं है, अजाबू जाल को आप राइट लाइट रखिएगा टू काउंट इंशाल्लाह, और फिर जहन्नम, ठीक है। अगर यहाँ पे रोक रहे तो जहन्नम, लेकिन अगर आप इसको नहीं रोकते कंटिन्यू करते तो आप जहन्नम, वह भी जहन्नम, सॉरी नॉट जहन्नम, जहन्नम वह भी सलमसी, ठीक है। तो आप इसको एक कंटिन्यूएशन में पढ़ेंगे, वलिल्लज़ीना कफरू बिरब्बिहिम अज़ाबु जहन्नम वह भी सलमसी, ठीक है ना, इंशाल्लाह। तो आपने इस तरह पढ़ना है, फिर आगे देखिए वह भी ऐसा, बे नहीं है, बे नहीं, बेसानी, वह भी छटका दीजिएगा हम सब पे, वह भी, ठीक है। सल सीन में विस्लिंग साउंड वाजी हो, अभी सलमा सुई, मा को लाइट रखिएगा, सौ को हैवी और रॉ को लाइट रखिएगा, वह भी सलमा सुई, ठीक है इंशाल्लाह। आप इसको फोर काउंट करके रोक दीजिए, मद्दुलारत बस सुकून है, बारकल्लाहु फिक, इंशाल्लाह थोड़ी सा देखते हैं साथ में क्या है हमारे लिए। वलिल्लज़ीना कफरू बिरब्बिहिम अज़ाबु जहन्नम व बिसल मसीर, और अपने रब के साथ कुफर करने वालों के लिए जहन्नम का अज़ाब है, और वो क्या ही बुरा ठिकाना है ना, कितनी बुरी जगह है। आप देखिए कि पहली पांच आयात में अल्लाह सुबहाना व तआला ने तौहीद और क़यामत के दलाइल बयान फरमाए, और अब उन लोगों का अंजाम जिक्र हो रहा है जिन्होंने अकेले अल्लाह को अपना रब नहीं माना बल्कि अल्लाह के साथ दूसरे पार्टनर बना लिए। तो फिर ऐसे लोगों के लिए क्या है, जहन्नुम का अजाब है, क्योंकि ऐसे लोग काफिर हैं, इन्होंने कुफर किया है। अल्लाह ताला ने इनको अलग से मेंशन किया कि लिल्लदीना कफरू, देखिए खासकर लाम, ये जो ताकीद की आ जाती है ना, यानी कहने का मकसद है कि खबर जो है, ये जैसे अगर आप ग्रामेटिकली देखें तो इसमें खबर पहले आ गई, और जब किसी चीज में जैसे कहा जब प्रेडिकेट खबर पहले आती है ना तो उसमें खास कर दिया जाता है किसी चीज को, तो अल्लाह ताला खास कह रहे हैं, खास कर तवज्जो दिला रहे हैं कि लिल्लज़ीन हसर का मीन यही लोग हैं जिन्होंने कुफर किया, यानी जहन्नुम का अजाब उन शैतानों के लिए भी है जो मलाए आला की बातें चोरी छुपे सुनने की कोशिश करते हैं, मगर वहां पहुंचने से पहले क्या होता है कि शहाबे साकब की इज्जत में आ जाते हैं। और उन काफिरों के लिए भी है जहन्नुम का अजाब जो अल्लाह की आयात से और उनकी अल्लाह की जो आयात से इंकार करते हैं, और उसकी उसकी जैसे कहा जाए उसको पूरा नहीं मानते, मराते कि उसके हुक्म की तामील नहीं करते, उसका इंकार करते हैं। तो अल्लाह ताला ने शयातीन को मारने के लिए सितारों से फूटने वाले अंगारे बनाए, और अल्लाह से सरकशी और उसके बंदों को गुमराह करने के सबब आखिरत में उन्हें अजाब का अजाब, उन्हें आग का अजाब दिया जाएगा, और जो कुफार दुनिया में उनकी पैरवी करेंगे, यानी ऐसे शयातीन की अगर कोई इंसान पैरवी करता है, कोई कुफार इनकी पैरवी करेगा, तो उनके लिए भी अल्लाह ने जहन्नम का अजाब तैयार किया है। और जहन्नम, जहन्नम बहुत बुरा ठिकाना है जिसमें जहन्नमियों को कैसी जिल्लत रसवाई दी जाएगी ना, क्या कुछ उनको जिसे कहा जाए मतलब टॉर्चर किया जाएगा। जहन्नम जब जहन्नम में जहन्नमी जब जहन्नम में डाले जाएंगे तो उसकी बहुत ही बुरी और खतरनाक आवाज सुनेंगे, और उसकी आवाज, उसकी जो आग है ना, जहन्नमियों के जिस्मों के साथ इस तरह खोल रही होगी जैसे हांडी में जोश मारता हुआ पानी खोलता है। अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार, दुआ क्या कीजिए रोजाना सुबह शाम, शाम 3 टाइम आप ये दुआ क्या कीजिए, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार,
अल्लाहुम्मा अज़िलना मिनन नार। देखिए ना कि जो लोग शयातीन का किरदार इख्तियार करते हैं, हकीकत में वो अपने रब के साथ क्या करते हैं, कुफर करते हैं ना। इसीलिए ऐसे लोगों के लिए अल्लाह ताला ने बता दिया कि जहन्नम तैयार की गई है, जो नहायत बुरी बुरा ठिकाना है, बहुत ही बुरी जगह है। जहन्नम की आग इस कदर जोश मार रही होगी कि इससे मुख्तलिफ किस्म की खौफनाक आवाजें निकलेंगी। देखने और सुनने वालों को यूं लगेगा कि जैसे जहन्नम अपने जोश और जोर से भर जाएगी। जब जहन्नमियों को गुरु दर गुरु जहन्नम में डाला जाएगा, तो जहन्नम के दरोगा उनसे पूछेंगे, क्या तुम्हारे पास जहन्नम से डराने वाले नहीं आए थे? अब क्या होगा? जहन्नमी इकरार करेंगे, क्यों नहीं, हमारे पास तो डराने वाले आए थे, लेकिन हमने उन्हें क्या किया, जुटला दिया और कहा कि तुम सब कुछ अपनी तरफ से कहते हो। कैसे अल्लाह के नबी को जुटलाया था ना, और कहते थे तुम अपनी तरफ से बातें करते हो, तो अल्लाह ताला ने तो कोई ऐसी बात नाजिल नहीं की। यहाँ तक कि हमने उन्हें ये भी कहा कि तुम तो खुद घुली, जिसे कहा जाए तुम तो खुद खुली गुमराही में पड़े हुए हो और जहन्नुम के अजाब में मुबतला होंगे। तो वो आहो बका करते हुए कहेंगे, काश, क्या करते हम डरने वालियों की बात सुन तवज्जो से सुनते और उस पर गौर करते। ये तो कुरान मजीद की आयत है ना, लौ कुन्ना नस्मउ और नाकिलु, और से बात सुनते और तवज्जो देते और आज जहन्नमियों में शामिल नहीं होते। बार बार अपने गुनाहों का इकरार करने के बावजूद वो अल्लाह की रहमत से दूर रहेंगे, उनके लिए जहन्नम से निजात की कोई सूरत नहीं होगी। क्यों? क्योंकि वो अपने रब के साथ कुफर करते थे, उन्होंने अपने रब के साथ शिर्क किया। याद रहे कि हिदायत पाने के लिए जरूरी है मेरे और आपके लिए कि इंसान अल्लाह और उसके रसूल की बात को गौर से सुने, तवज्जो से सुने, उस पर गौर व फिक्र करे, ताकि वो सिरात मुस्तकीम के रास्ते पर गामजन हो जाए। हिदायत पाने के लिए ये शर्त बहुत अहम है कि बात को गौर से सुनना। आज आप देखिए, जब लोग बात को गौर से नहीं सुनते ना, तो फिर वो उनके दिल की बहार नहीं बनता, फिर वो उनके अमल का हिस्सा नहीं बनता। इसीलिए देखिए आता है, इन्ना फी ज़ालिका लज़िक्रा लिमन काना लहू क़ल्ब औ अल्क़ा समअ वहुवा शहीद। और इसमें इबरत का सबक है हर उस शख्स के लिए जो दिल रखता हो और जो बात को तवज्जो से सुनने वाला हो। सूरह कौफ की आयत है, आयत नंबर 37। यानी जो लोग अल्लाह और उसके रसूल के फरमान पर तवज्जो नहीं देते, कुरान मजीद आके उनके बारे में कहता है कि वो चौपाइयों से भी बदतर हैं और उनका ठिकाना जहन्नम है। तो मैं और आप रुक कर यहाँ पे सोचें, अगर मैं और आप अल्लाह और उसके रसूल की बात पर कान नहीं लगाते, गौर से बात को नहीं सुनते, तवज्जो नहीं देते, तो आप सोचिए ऐसे लोग चौपाइयों से भी बदतर है। इसीलिए कहा, वलकद ज़रअना लिजहन्नम कसीरन मिनल जिन्नि वल इंस लहुम कुलूबुन ला यफ़क़हून बिहा वलहुम आयुनुन ला युबसिरून बिहा वलहुम आज़ानुन ला यस्मऊना बिहा। अल्लाहु अकबर। इसीलिए आके बताए, उलाइका कल अनआम बल अदल उलाइका हुमुल गाफिलून, सूरह अल आराफ 179। और बिलाशुबा हमने बहुत से जिन और इंसान जहन्नम के लिए पैदा किए हैं, इनके दिल हैं जिनसे वो समझते नहीं, और इनकी कानें हैं जिनसे वो देखते नहीं, और इनकी आंखें हैं जिनसे वो देखते नहीं, और इनके कान हैं जिनसे वो सुनते नहीं। ये लोग चौपाइयों जैसे हैं बल्कि ज्यादा भटके हुए हैं, यही हैं जो बिल्कुल गाफिल हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझको और आपको गफलत की जिंदगी से बचा के रखे कि इंसान चौपाइयों के लेवल पर जिंदगी गुजारे। आज अक्सर माशरे में देखिए लोगों को तमीज नहीं है, ना उठने की, ना बैठने की, ना खाने की, ना पीने की, ना चलने की। इंसान कैसे मतलब असफला साफीन के लेवल पर आ गया है ना, सब कुछ होने के बावजूद सारी नियमतें हैं जिनसे वो टूल्स मौजूद हैं, वो फैकल्टीज मौजूद हैं जिनके जरिए से ये कुरान का नूर अंदर जाए। अब देखिए यही तो तीन टूल्स है ना, इंसान का दिल, इंसान की आंखें, इंसान के कान। लेकिन जब इंसान इन फैकल्टी का सही इस्तेमाल नहीं करता, तो वो इंसान चौपाइयों से भी बदतर हो जाता है और उनसे भी ज्यादा भटका हुआ हो जाता है। अल्लाह ताला मुझे और आपको बचा के रखे। इसीलिए आगे बताया, अबू हुरैरा रदी अल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 1,000 साल तक दोज़ख की आग को भड़काया गया, यहाँ तक कि वो सुर्ख हो गई, फिर इसको 1,000 साल तक जलाया गया तो वो सफेद हो गई, फिर इसको 1,000 साल तक जलाया गया यहाँ तक कि वो स्याह हो गई, अब उसका रंग स्याह है। आता है ना, इन्नहा तरमी बिशरर कल कज़र,
अल-मुरसलात 32, उस आग के महलात जैसी बड़ी बड़ी चिंगारियां फेंकेगी। अल्लाह ताला मुझे और आपको जहन्नुम के अजाब से बचा लें। जहन्नुम किस कदर जोश मारेगी ना कि यूं लगेगा जैसे जहन्नुम फट जाएगी। कैसे उसमें से आवाजें दाड़ें मार रही होगी, जहन्नुम के दरोगा कैसे सवाल करेंगे जहन्नमियों से। लेकिन आप देखिए कैसे जहन्नुम वाले उस वक्त इसे काटे कहेंगे हाँ आए थे, लेकिन बात यह कि जो उनको डराने वाले आए थे उन्होंने उनको ही गुमराह कह दिया, अम्बिया को गुमराह कहना शुरू कर दिया। तो फिर हिदायत मिले तो कैसे मिले। असल बात है कि कल उनके जिसे कहा जाए इकरार करने का फायदा नहीं होगा। आज दुनिया में मैं और आप बात को गौर से सुन लेंगे तो कल इंशाल्लाह मेरे और आपके लिए वो अजाब से इंशाल्लाह अल्लाह की रहमत से रिहाई मिल जाएगी ना। तो अल्लाह ताला मुझे और आपको आज ही की आज फिक्र लगा ले और अपनी अकल को अपनी फिक्र को सही कामों में लगा ले। हक को पहचान कर उसको उस पर समी नवा ताना कहने वाले बन जाए। अल्लाह ताला हम सब के लिए आसान कर दे। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार, रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंतत तवाबुर रहीम। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फीक, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. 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 وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.